एक प्यारी सी बच्ची थी, नाम था गुड़िया। हर दिन वो अपने केले के पेड़ों के बीच खेलती, हंसती, गुनगुनाती। मेरे पेड़ मेरे दोस्त। एक रात भयानक आंधी आई, पेड़ झुकने लगे। गुड़िया दौड़ी, अपने नन्हे हाथों से तनों को पकड़ लिया। मत गिरो मेरे दोस्त। सुबह जब सूरज निकला, कुछ पेड़ टूट चुके थे। गुड़िया चुप थी, उसकी आंखों से आंसू गिरे और हवा में पत्ते ऐसे सरसरा